सद्गुरुवे नमः। रामायण में एक चौपाई आया है, सकल पदार्थ यही जग माही, कर्महीन नर पावत नाही। जो कर्म से हीन है, आलसी है, विषय भोगी है, दुर्व्यसन में फंस गया है, उसको सफलता सिद्धि आनंद की प्राप्ति नहीं होती है। वह भीषण दुख है कि दलदल में फंसा रहता है और कष्ट सहते रहता है। कैसे, एक उदाहरण देते हैं। एक सेठ जी को जो है एक की पुत्री थी। वह सेठ जी बहुत पैसा वाला था। वह अपनी बेटी का शादी भी पैसा वाला के यहाँ कर दिया। वह जो है बेटी दामाद बड़ा खुशी से जीवन व्यतीत कर रहे थे, लेकिन उसका जमाई का जो है आदत लग गया जुआ खेलने का, शराब पीने का, दुर्व्यसन हो गया। उसमें सभी संपत्ति नष्ट कर दिया जुआ शराब में, और नाना प्रकार का गंदा आदत हो गया। तो जो है वह बड़ा तकलीफ दुख होने लगा बेटी जमाई को बड़ा। तो सेठान ने बोले कि उसको जो है कुछ मदद कर दीजिए। तो सेठ जी ने कहा वह दुर्व्यसन में फंस गया है, उसका जो है जब तक कि वह गंदा आदत को नहीं छोड़ेगा तब तक वो सुखी नहीं हो सकेगा। हमरे देने लेने से कुछ सुखी नहीं होगा। सेठान ने जिद किया, कहा कि ठीक है 10 लाख रुपया दिया, जो है ना 3-4 महीना में वो भी पैसा जुआ खेल के शराब पी करके नष्ट कर दिया। अब जो है बड़ा भूखों मरने लगा, बड़ा कष्ट होने लगा। तो एवं प्रकार से सेठ जी कहीं बाहर गए थे, तो है बेटी जमाई आए बड़ा दुखी हालत में। सेठान को दया आया, वजह सेठान ने सोचा कि जब 10 किलो जो है मिठाई बना करके दिया, उसके मिठाई के बीच बीच में सोना का सिक्का देते गई और बना करके कि जो है मंत्री और कर्मचारी कोई जाने नहीं, सेठ जी से छिपा करके जो है बेटी को दे देंगे, जो कि इसका दरिद्रता नष्ट होगा, कुछ बिजनेस करेगा, कुछ पैसा कौड़ी हो जाएगा। एवं प्रकार से तो जो है तो वह दे दिया मिठाई बांध करके। वह गया, बेटी जमा गया मिठाई ले करके, जो कहा इतना मिठाई क्या करेंगे, उसे हलवाई के यहाँ बेच दिया। अब 100 का किलो दिया, 10 किलो का 10 रुपया लेकर चला गया। अब संजोग की बात हुई, सेठ जी उधर से बाहर से 10-15 दिन पर लौटा, तो कहा 10 किलो मिठाई लेकर के जाएंगे। उसी हलवाई के यहाँ पहुँचा, कहा 10 किलो मिठाई दीजिए। हलवाई ने वही 10 किलो मिठाई दे दिया सेठ जी को। सेठ जी खरीद करके आया। सेठान ने पूछी कि ये मिठाई कहाँ से लाए हैं, क्योंकि हम जो हलवाई के यहाँ से खरीदे हैं। सेठान ने कहा ये मिठाई हम दिए थे, इसमें सोना का सिक्का छिपा के दिए थे, क्योंकि देखिए उसके भाग में नहीं था, तुम देने का कोशिश किया, लेकिन ईश्वर जो